भाई लोग, ऐसे आप सभी लोग वेलकम बैक टू अनदर वीडियो ऑफ फ्री फायर। तो आज की वीडियो में हम लोग आए हैं फ्री फायर के अंदर और हम लोग आज खेल रहे हैं लॉन वोल्फ। तो बिना किसी देरी की करते हैं स्टार्ट। तो मैंने स्टार्ट कर दी है लॉन वोल्फ और यहाँ पे हम बैठे हैं। ये मैं हूँ, ये मेरा कैरेक्टर है तुशी, जो भी नाम है इसका, हम इसको तुशी बुलाते हैं। और हम यहाँ पे फ्री फायर खेल रहे हैं। तो भाई अगर आप लोगों ने इस चैनल को मेरे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया ना, तो भाई जाके यार सब्सक्राइब कर दो भाई। चलो भाई यार अबे मैंने ये वाला कैरेक्टर रखा ही नहीं। चलो यही आ गया, चलो अब खैर छाड़ दूंगा नहीं किसी को यार, ये बर्दाश्त करें नजर नहीं आ रहा। तो भाई यार आपको तो पता ही है हम कितने प्रो हैं। हाँ सच्ची मैं प्रो हूँ, मैं हूँ प्रो। देखा मैंने कहा था ना मैं प्रो हूँ। एक राउंड तो भाई जीत गए बड़ी आसानी से। बड़े तेज होते हैं और होल्ड पे रख देते हैं इसको और हाथ में रखते हैं ग्लू वॉल। अभी मैं इसकी चालाकी समझ गया, लेकिन अब ये मेरी चालाकी समझेगा ना भाई। चलो यार क्या यार, ये भी कितने भाग जाते हैं साले। चलो चलते हैं, मैं पक्का खेल इसके अंदर भी नहीं है भाई। किधर गया? सामने खड़ा है कहीं को, सामने कहीं को था वो खड़ा है। हेड लगा है यार, तगड़ा हेड लगता ही नहीं है। आजा अभी भाई यार मैं इसको छोड़ूंगा नहीं, ऐसे इसको अभी मैं चखाऊंगा ना स्वाद, मजा आ जाएगा। अबे यार भाई इसी बात है भाई यार। देखो भाई ऐसे कहते हैं भाई हीरो, भाई प्रो लोग कैसे होते हैं यार? हम जैसे प्रो लोग होते हैं, जो हम जैसे लोग होते हैं ना वो प्रो कहलाते हैं। तो चलो भाई यार नेट भी यार इतना स्लो चल रहा है। तो भाई यार अब चलो यार ये क्या लिखा हुआ है? प्लीज कोई नहीं और अच्छा एक कोई भी नहीं है भाई इमोट। चलो भाई अभी यार कर देंगे यार, इमोट के बारे में मज़ा नहीं आता। चलो यार एबिलिटी तो हमें यूज़ किया, लेकिन हमारी एबिलिटी को भी हाँ भाई आप बोलो, अब बोलो भाई अब भाई आप लोगों ने तो लाइक करना ही पड़ेगा भाई। कैसा है देखो, मस्त खेल रहे हैं, मस्त खेल रहे हैं ना। अब एक तो यार ये नेट जब स्लो चलता है मुझे बड़ा गुस्सा आता है यार। क्या यार स्लो नेट सोचता है यार, एक नेट है मेरा। अब मैं मार जाऊंगा, मैं मेरी बेइज्जती ना करवा देना मेरी ऑडियंस के सामने। ऑडियंस है भी ऐसी बेइज्जती मारती है। गया हमसे तो आज तक पैदा ही नहीं हुआ, इसलिए तो कहते हैं जो करना है करियो, मगर प्रो भाई से कभी पंगा ना लियो। क्योंकि जब प्रो भाई जब दंगता है ना तो भाई बच्चों की चड्डी फट जाती है भाई उसका जीरो। और भाई हम यहाँ पे देखो बैठे हुए इधर 4 लेवल पे बेचारा यार, इसको एक राउंड जीतने देना चाहिए, लेकिन हम भाई दया नहीं खाते। जिस तरह दया का नाम दया है, लेकिन वो दया बिल्कुल नहीं खाता, इसलिए हम ये दया नहीं खाएंगे। ये दया खा लेता तू भाई तू ही दया खा लेता मेरे ऊपर भाई। इसको लेग में लगी है ना यार, लेग में लगी है यार। लेग में ना लगी होती ना तो भाई अभी बताता इसको मैं, ये ज़्यादा भाई बदमाश बन गया। मैं हमारे एरिया में लेकिन फिर भी हमारी सी बात में बुआ होते हुए आज को हमारा भाई चिंदी भाई बुआ हमारे लिए भाई आम बात है। तो भाई यार क्या यार 4 मिनट की वीडियो बन गई है। एक और भाई हम लोग क्लैश कोड लगाते हैं यार भाई, हम बताते हैं इनको। तो भाई यार नेट बहुत स्लो चलता है मेरा, मैं सच्ची में मैट मैं तोड़ दूंगा। CS लगाता हूँ मैं, मुझे बाकी कुछ नहीं आता। बाकी जो कुछ लो है मैं रिमोट इक्विप करता हूँ, मेरे से सबर नहीं होता, रिमोट के बगैर मेरे से रहा नहीं जाता। अब यार स्टार्ट कर रहे हैं मैट का इमोट इमोट
इक्विप द इमोट, झूठ बोलते हैं सारे। इमोट इक्विप होया वो तो है। चलो चलते हैं CS खेलते हैं और लगाते हैं मजा, बंदों को मारते हैं 1-1 टैप। यार चल जाना यार, चलता है नेट मेरा। तो भाई मैं आपको तभी मिलूंगा यार जब मैं गेम के अंदर पहुंचूंगा। यार पता नहीं क्या सोचते यार, मैं आपको तब मिलता हूँ जब मैं गेम के अंदर पहुंचता हूँ। यार हम लोग गेम के अंदर पहुंचने तो वाले हैं और भाई पहुंच चुके हैं। चलो भाई आज किसी को छोड़ेंगे नहीं और हमारा नेट भी यार मुझे छोड़ेगा नहीं। नेट मेरा गया, चला गया नेट है तो यार चल तो रहा। हाँ बच्चे लोग कैसा हाल चाल? भाई मेरा नेट ही नहीं आ रहा यार, क्या मैं मारूंगा और मम्मी को बताऊंगा। नेट आ ही नहीं रहा, क्या बेइज्जती मार दी भाई। तो भाई नेट को क्या हो गया भाई? यार ये काम अच्छा नहीं लगता, नेट ही नहीं आ रहा यार। अब भाई अब बोलो भाई हम इतनी वीडियो बना चुके और अब नेट नहीं आ रहा, तो भाई फिर क्या करना पड़ेगा? समझ गए होगे। इस वीडियो को मारते हैं यहीं पे फुल स्टॉप। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में। भाई अभी तो नेट ही नहीं आ रहा, आज की वीडियो में तो सीन हो गया। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और भाई शॉट हो